हेलो दोस्तों, नेचुरल हेल्थ टिप्स में आपका स्वागत है। दोस्तों, बदलते मौसम के साथ खांसी होना एक आम बात हो गई है। खांसी की वजह से ना सिर्फ दिन का चैन ख़त्म हो जाता है, बल्कि रातों की नींद भी ख़राब हो जाती है। हालांकि लोग ठीक होने के लिए खांसी का दवा लेते हैं, लेकिन कुछ दिनों के बाद खांसी वापस आ जाती है। ऐसे में खांसी का घरेलू इलाज कारगर है। आज इस वीडियो में हम खांसी का घरेलू इलाज बता रहे हैं, क्योंकि सदियों से चले आ रहे दादी नानी के घरेलू नुस्खे बड़ी से बड़ी बीमारियों को ठीक करने की ताकत रखते हैं। दोस्तों, आमतौर पर खांसी 3 तरह की होती है। पहली जो है वो है बलगम वाली खांसी। इसमें खांसते वक्त बलगम निकलता है। इस तरह की खांसी में सीने में बलगम जमा हो जाता है, जिसकी वजह से मरीज़ को सांस तक लेने में परेशानी होती है। दूसरी खांसी जो है वो है सूखी खांसी, ड्राई कफ। ये खांसी गले में खराश के साथ शुरू होती है। बार बार लगेगा कि गले में कुछ फंसा हुआ है। इसमें खांसने से बलगम नहीं निकलता। ज़्यादातर खांसी बदलते मौसम या धूल मिट्टी की वजह से होती है। और तीसरी जो खांसी है वो है पुरानी खांसी। ये खांसी कई दिनों तक रहती है और कई बार 8 हफ्ते से ज़्यादा वक्त तक रहती है। अगर आपको भी ऐसी खांसी है तो मेरा मशवरा आपको ये है कि बिना देर किए आप तुरंत डॉक्टर के पास जाएं और अपनी परेशानी बताएं। हो सकता है कि ये किसी गंभीर बीमारी का शुरुआती दौर है। दोस्तों, खांसी का इलाज अगर वक्त पर ना किया जाए तो हल्की खांसी भी बड़ा बीमारी का रूप ले लेती है और आपको टीबी, दम्मा या फेफड़ों की बीमारी भी हो सकती है। इसलिए हल्की खांसी को कभी भी हल्के में ना लें। आज जो मैं आपको खांसी का इलाज बताने वाला हूँ वो बिल्कुल आजमाया हुआ नुस्खा है। इस नुस्खे को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। आज के नुस्खे के लिए जो सबसे पहली चीज़ हमें चाहिए वो है 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर, 2 चम्मच शहद और 1 कप गर्म पानी। दोस्तों, काली मिर्च का शहद के साथ सेवन काफ़ी प्रभावी होता है। हो सकता है इसका मज़ा आपको अच्छा ना लगे, लेकिन इसके सेवन से आपकी खांसी ज़रूर गायब हो जाएगी। काली मिर्च सर्दी खांसी को कम करने के लिए एक कुदरती दवा की तरह काम करता है। अब इसको बनाना कैसे है ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहले 1 कप गर्म पानी लें और उसमें 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर और 2 चम्मच शहद मिलाएं। अब आपको 10 से 15 मिनट के लिए इस कप को ढक करके छोड़ देना है। काली मिर्च और शहद को पानी में अच्छे से मिलने दें। अब आपका चाय तैयार है। इस चाय को आराम आराम से पिएं। इसका इस्तेमाल रोज़ाना 1 बार सुबह और 1 बार शाम में करें। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये नुस्खा आपकी खांसी को चुटकियों में ख़त्म कर देगा। अगर आपको ये नुस्खा अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।